दोस्तों आप इस वीडियो में आज ये देखोगे कि कैसे एक बेजुबान जानवर भी अपने मालिक से कितना प्यार कर सकता है। इस वीडियो में ये दोनों लड़के उस लड़के को मारने की एक्टिंग कर रहे हैं और वो लड़का इन दोनों को कुछ नहीं कर पा रहा है और ये लोग थोड़ी देर तक उस लड़के को मारने की एक्टिंग कर रहे हैं, लेकिन थोड़ी ही देर बाद उस लड़के का पालतू जानवर यानी कि बैल अपने मालिक को मार खाता हुआ देख के उसे बचाने के लिए वहाँ से भागता हुआ चला आता है और उसको भागता हुआ आते हुए देख के इन दोनों लड़कों की फट जाती है और ये दोनों लड़के यहाँ से भाग जाते हैं। दोस्तों वैसे तो ये तीनों फ्रेंड्स हैं, लेकिन देख लो कैसे एक बेजुबान जानवर अपने मालिक से कितना ज्यादा प्यार कर सकता है।